है गाइस तो आप देख रहे हैं पहली बार मेरा वीडियो बन रहा है वो वर्स्ट थिंग एवर। दिस वीडियो इज हाउ टू स्नीक। तो ये वीडियो है आप सबके लिए कैसे हम स्नीच कर सकते हैं। सबसे पहले स्नीच किस किस से होता है, सर्दी जुकाम सब होता है। अगर आपको रिलैक्स चाहिए तो पहले एक ईयरबड लीजिए, फिर आँख में घुसाइए, फिर धीरे धीरे आपका ऐसे से होगा, फिर आपको थोड़ा रिलीफ मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। वर्स्ट थिंग एवर फिर से देखने के लिए